ठोकर और मायूसी के बाद इंसान की मुलाकात तन्हाई से होती है। जब तन्हाई उसके दिल में उतरती है तो ये सिर्फ अकेले होने का नाम नहीं रहता। बाज़ लोग तो महफिलों में रहकर भी उम्र भर तन्हा रहते हैं। ये कहना आसान है कि तन्हाई बहुत दिलफरेब होती है, मगर खुदा की कसम ये रूह को रेज़ा रेज़ा कर देती है। ये तीसरा कदम होता है अल्लाह तक पहुँचने का, और उसके बाद ज़िंदगी बदल जाती है, क्योंकि ये वो मकाम है जहाँ इंसान और अल्लाह के दरमियान हायल हर रुकावट ख़त्म हो जाती है, हर फासला मिट जाता है। ये वो वाहिद मकाम होता है जहाँ खुद इंसान की ज़ात भी बाकी नहीं रहती, बस अल्लाह होता है, सिर्फ अल्लाह।